अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आज हम करने वाले हैं निसान मुरानो 2008 का दोस्तों मिसिंग का काम। इसके सिलेंडर मिसफायर कर रहे थे हमने। फ्रंट वाले तीनों प्लग कोइल्स खोल लिए हैं। इसके अलावा दोस्तों बस इनटेक निकालने वाले हैं अभी। तो पिछले भी V6 है तो पीछे भी आते हैं 3, तो वो भी खोलने हैं हमने इसके बाद दोस्तों अभी हम सिर्फ ये इसके फ़िल्टर हटा देंगे इनटेक खोलने के लिए। ये दोस्तों फ़िल्टर हटा दिया हमने। इसके बाद अब सिर्फ इसका इनटेक खोलना है। कुछ पाइप्स आते हैं यहाँ पे, ग्रिप आते हैं। ये खोलने के बाद दोस्तों हमें सिर्फ इनटेक को उठाना है, बस ये इनटेक है दोस्तों। चलिए दोस्तों इसके इनटेक रिमूव करते हैं। इनटेक के पीछे दोस्तों एक पाइप है यहाँ पे। इधर से ये पाइप रिमूव करने के बाद आपका इनटेक बाहर आ जाएगा दोस्तों क्योंकि गर्म है तो मैं इसको उठा लेता हूँ। ये देखिए दोस्तों, इसके इनटेक के अंदर ऑयल था, इस वजह से भी मिसिंग कर सकती है गाड़ी, ऑयल की वजह से। ये दोस्तों इसकी पिछली कोइल्स की हालत बहुत ज़्यादा ख़राब है। तो अब हम इनको खोलते हैं। और एक पाइप भी टूटा हुआ है यहाँ, ये पाइप। तो दोस्तों हमने कोयलें खोली हैं इसकी। तो जैसे कि आप देख सकते हैं कोयल बिल्कुल ऑयल है। पहली कोयल में भी ऑयल है और दूसरी कोयल में भी ऑयल है, तीसरी कोयल में भी बिल्कुल ऑयल है। ये देखें दोस्तों, प्लग की हालत भी बिल्कुल ऑयल हुआ प्लग। लास्ट प्लग है दोस्तों, इसमें भी आएगी। दोस्तों ये 6 के 6 प्लग खोल लिए हैं और सारे प्लगों में ऑयल है टोटल, और इनके सिलेंडर्स में भी ऑयल है। तो दोस्तों हम ये सारा क्लीन करेंगे, उसके बाद इसको फिर हम फिट करते हैं इसको। तो दोस्तों इसके बाद हमने पेट्रोल डालना है इसके सिलेंडर्स में। तो दोस्तों इसके बाद कलम मारेंगे जिससे ये साफ हो जाएगा, सिलेंडर साइड निकल जाएगा सारा इनका। दोस्तों हमने ये प्लग साफ कर लिए हैं, तो अब हम इनको फिट करेंगे। दोस्तों ये कोइल्स रेडी हैं, अब सिर्फ कोइल्स फिट करनी है इसके अंदर। तो दोस्तों हमने कोइल फिट कर ली है इसकी। ये पीछे आप देख सकते हैं ये कोइल फिट हो गई हैं सारी की सारी। अब हम सिर्फ इनटेक की तरफ आएंगे। तो दोस्तों अब हम सिर्फ इनटेक फिट करने वाले हैं। तो दोस्तों हमने मुकम्मल फिटिंग कर ली है गाड़ी की। तो आइए स्टार्ट करके चेक करते हैं। तो आइए दोस्तों इसको स्टार्ट करके चेक करते हैं। चाबी पड़ी है इसकी और दोस्तों ये स्टार्ट हो गई है। देख सकते हैं बिल्कुल क्लियर हो गया, कोई मिसिंग भी नहीं है, ना कोई लाइट आ रही है। दोस्तों देखें दोस्तों बिल्कुल क्लियर है गाड़ी अब।